हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। आज सुबह उठते ही हमने अपने बिस्तर की घड़ी की, फिर हाथ मुंह धो के फ्रेश होके नहा धो के आए। उसके बाद में फिर हमने ड्रेस लगाई और रेडी हो गए। फिर सूर्य भगवान को हमने जल अर्पित किया। आज तो सूर्य भगवान भी पूछ रहे थे कि कहाँ से जल चढ़ा रहे हो। पूजा पाठ से फ्री होते ही हमने एक फ्रेश बनाई और आराम से एंजॉय किया। बट आज हम थोड़े उदास हैं क्योंकि हमें मम्मी जी की याद आ रही है। खाना खाने से पहले हम नंदी बाबा को खाना खिलाने गए। ये क्या, ये दूसरे वाले तो नाराज हो गए, बोले इतनी सोहनी रोटी बना के लाया, मुझे नहीं चाहिए। पास में बैठी गौ माता को ही हमने रोटी खिला के फिर घर आए। पहले पेट पूजा बाद में काम दूजा। मैंने भी अपना खाना खाया। दोस्तों, आज मैं बहुत उदास हूँ क्योंकि मेरा बिल्कुल मन नहीं लग रहा है और हम कल फिर से वापस घर जाएंगे। पता है आज के ब्लॉग को तो आप भी लाइक नहीं करेंगे। तो मिलते हैं कल गाइस, आज के लिए इतना ही। राधे राधे।